सभी को मेरा प्यार भरा नमस्कार। आज हम बात करेंगे नवजात शिशु या बच्चों में यदि खांसी या जुकाम हो जाए तो उनका किस प्रकार घर पर ही इलाज करके उनको राहत पहुंचाई जाए। तो शुरू करते हैं। सबसे पहले बच्चों को जुकाम होने पर क्या किया जाए। सबसे पहले बच्चों को गर्म रखना ज़रूरी है। तो इसके लिए बच्चों को अधिक से अधिक स्तनपान कराया जाए और माँ के पास ही सुलाया जाए। शिशु को गर्म रखें और हवा से बचाएं। ठंडी ठंडी हवाओं से बच्चे को बचाना है। यदि घर में पंखा चल रहा है तो उसे आप बंद कर दें। इसके बाद में यदि शिशु की नाक बंद हो और इससे उसे दूध पीने में बाधा आ रही हो तो नाक को साफ करें। इसके लिए घर में बने नमक के घोल उबले और ठंडे किए गए 1 गिलास पानी में 1 चुटकी नमक मिलाकर उसकी बूंदे नाक में डालें और रुई की एक साफ बत्ती से नाक साफ करें। क्योंकि जो बाज़ार में दवाई मिलती है नाक में डालने वाली वो काफ़ी महंगी होती है और उसमें भी सिर्फ नमक का पानी ही होता है। तो ये इलाज आप घर पे कर सकते हैं। इससे बच्चे को राहत मिलेगी और सांस लेने में उसे किसी प्रकार की दिक्कत नहीं होगी। इसके बाद थोड़ी थोड़ी देर में और हर बार अधिक समय तक दूध पिलाएं। 6 माह तक के बच्चे को केवल स्तनपानी कराएं और खांसी या जुकाम के दौरान शिशु को सामान्य आहार देना जारी रखें। ऐसा करना बहुत जरूरी है क्योंकि इससे शिशु कुपोषित नहीं होगा और उसे शीघ्र स्वस्थ होने में मदद मिलेगी। यदि शिशु सामान्य मात्रा में भोजन नहीं खा पा रहा हो तो उसका भोजन छोटी छोटी मात्रा में बांटकर थोड़ी थोड़ी देर से खिलाएं। इससे वो भोजन भी खा लेगा और इससे उसको रोगों से लड़ने में भी मदद मिलेगी। इसी के साथ शिशु को अधिक गाढ़ा भोजन जैसे खिचड़ी, दलिया, सूजी या दूध चावल और इडली इत्यादि घरेलू बनी हुई चीज़ें आप दे सकते हैं। इससे उसको काफ़ी राहत महसूस होगी। अतिरिक्त ऊर्जा के लिए भोजन में थोड़ा घी या तेल भी मिलाएं। इससे उसको ऊर्जा मिलेगी और बीमारी से लड़ने की ताकत मिलेगी। इसके साथ ही बीमारी के बाद शिशु को कम से कम 1 सप्ताह तक एक अतिरिक्त भोजन दिया जाना चाहिए ताकि वह शीघ्र स्वस्थ हो सके। जैसे बच्चे को अगर 2 बार नॉर्मल समय में खाना खिलाते हैं तो यदि बच्चा बीमार होता है तो उसे 3 से 4 बार खाना खिलाना चाहिए। इसके साथ ही तरल पदार्थ अधिक मात्रा में पिलाएं। मतलब ज़्यादा से ज़्यादा उसको दूध, चाय इत्यादि पिलाएं। इससे बच्चे में पानी का लेवल बना रहेगा और बच्चे में डिहाइड्रेशन की समस्या नहीं होगी। इसके साथ ही अतिरिक्त तरल पदार्थ जितना शिशु ले सके दे, जैसे दाल का पानी, सब्जियों को उबालकर बनाया गया घोल, साफ सादा पानी या स्थानीय स्तर पर उपलब्ध अन्य पेय पदार्थ जैसे घर में राबड़ी वगैरह जो भी उपलब्ध हो आप शिशु को पिला सकते हैं। हमेशा कटोरी और चम्मच से पिलाएं। बोतल का प्रयोग कभी न करें। अगर बच्चे को ऊपरी दूध भी पिलाया जा रहा है तो बोतल से दूध न पिलाएं। इससे बच्चे को बार बार दस्त की समस्या हो सकती है। 6 माह से अधिक आयु के बच्चों के गले को आराम देने और खांसी शांत करने के लिए आप खांसी का शरबत बनाकर चाय के रूप में पिलाएं। जैसे चीनी, अदरक, नींबू, तुलसी की पत्तियों और पुदीने की चाय बनाकर आप पिला सकते हैं। इसमें आप सौंफ, इलायची और अदरक भी डाल सकते हैं। बच्चे के शरीर पर हल्का गर्म सरसों का तेल भी आप लगा सकते हैं। जुकाम एक ऐसी बीमारी है जो स्वयं ठीक होने वाली है।
जो भी घरेलू नुस्खे मैंने आपको बताए, इससे बच्चे को आराम मिलेगा और उसको सांस लेने में जो दिक्कत आ रही है या खांसी और जुकाम है, उससे उसको राहत मिलेगी। अगर आप ये प्रयास करके देखेंगे तो बच्चे को तुरंत आराम मिलेगा। इसी के साथ ये जानकारी आपको अच्छी लगी हो तो चैनल को जरूर